तो आज हमारे पास है सैमसंग का डबल डोर फ्रिज, जो कि फ्रिज कम जनरेटर ज़्यादा लग रहा है। तो इस फ्रिज की यही दिक्कत है कि ये बहुत ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट कर रहा है। देखिए कितनी ज़्यादा ये आवाज़ कर रहा है, सुनिए आप। तो इसी को हम समझेंगे और इसको ठीक करेंगे कि ये आवाज़ क्यों आ रही है और किस वजह से आ रही है। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, आगे मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये आवाज़ जो है हमारे कंडेंसर कोयल की फ़ैन ब्लेड की ही है, जो कि अनबैलेंस हो चुकी है और बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है। उसी की वजह से ये इतना नॉइज़ क्रिएट कर रही है। तो चलिए इस ब्लेड को बाहर निकालते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या दिक्कत आई है और किस वजह से आई है, और हम इसकी नई ब्लेड को भी लाते हैं और उसको भी बदलते हैं। तो चलिए मैं आपको इसको खोल के एक बार दिखा देता हूँ। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अभी कुछ समय पहले ही इसमें कंप्रेसर का काम हुआ था, जो कि इसका कंप्रेसर ख़राब था तो वो चेंज हुआ था। तो इस कंप्रेसर के चेंज होने के टाइम पे जब इसमें डिस्चार्ज पाइप और सक्शन पाइप के टाँके लगा रहे होंगे, उस समय पे क्या हुआ होगा कि जो हीट होती है वो इस फैन ब्लेड पे पड़ी होगी। उस वजह से इसका जो एक ब्लेड है वो थोड़ी सी बेंड हो गई, उस वजह से ये वाइब्रेशन क्रिएट करने लगी। लेकिन उस टाइम पे इतना ज़्यादा नहीं होगा, नहीं तो जिसने काम किया होगा वो उसी टाइम पे इसको रिप्लेस कर देता। लेकिन उस टाइम पे क्या ये काम कर रहा होगा, वर्क कर रहा होगा, लेकिन ये वाइब्रेशन धीरे धीरे बढ़ गया होगा, जिस वजह से वो इसकी जो एक ब्लेड है वो टूट गई और उसके बाद ये बहुत ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट करने लगा। तो ख़राब फैन ब्लेड को हमने निकाल लिया बाहर और नई ब्लेड हम लेके आ चुके हैं। तो चलिए इस नई ब्लेड को हम इसमें वापस से फिट करते हैं और इसको चला के देखते हैं। तो कुछ इस तरीके से ये सेट हो चुकी है। तो चलिए अब इसको ऑन करते हैं। तो ये फ्रिज को हमने ऑन कर दिया है और अब आप इसकी फैन ब्लेड को देख सकते हैं और इसकी आवाज़ भी अब इसको सुन सकते हैं। बिल्कुल ज़ीरो नॉइज़ हो चुकी है, जो कि कंप्रेसर की नॉर्मल जो नॉइज़ होती है वो ही अब आ रही है। तो अगर अभी तक आप वीडियो में बने हुए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पे नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। तो सारी चीज़ें अच्छे से काम कर रही हैं। तो फ्रिज को कर देते हैं पूरा पैक और मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।